हेलो दोस्तों, अगर आप बहुत समय से नज़ला, खांसी, बुखार और सुबह के वक्त बार-बार छींक आने की समस्या से जूझ रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए और है। ये शॉर्ट नज़ला जो कि बालों को सफ़ेद कर देता है और खांसी जो इंसान को आराम से बैठने नहीं देती है। बुखार जो बदन को ज़बान में कहूँ तो इसे तोड़ काढ़ा देता बोलते है, हैं। बदन की इसका ताकत को ख़त्म इस्तेमाल कर सुबह देता को है और और हड्डियों शाम के को अंदर सोते रुक वक्त जाता है। किया जाता जो है। हफ्ते में ये या 2 पूरी हफ्ते तरह में से या देसी हर जड़ी दूसरे बूटियों या का बना तीसरे हुआ दिन होता है बार और बार इसे होता पानी रहता में है। पकाकर तो दोस्तों पीना इसके लिए होता है, आप इस जिसके जोशांदा या जरिए फिर काढ़े आपका का पुराना इस्तेमाल कर सकते हड्डियों हैं। में रुका हुआ इसका इस्तेमाल बुखार, सुबह नहा रू छींक पानी में और पकाकर किया खांसी जाता है और और शाम को पुराना सोते नज़ला, वक्त किया जाता ये है। इसमें बहुत ये अच्छा पूरी काम तरह करता से है। देसी जड़ी अगर बूटियों आप का इसे बना मंगाना हुआ चाहते होता हैं है, तो जो आप कि हमारे आप दिए अपनी हुए स्क्रीन पर नंबर पर देख कॉल रहे कर होंगे सकते हैं। दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया अधिक दोस्तों। जानकारी के लिए आप हमारे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों।